नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम आपको कोल्ड एंड कफ ट्रीटमेंट थ्रू कलर थेरेपी के बारे में बताएंगे, यानी रंगों के माध्यम से किस तरह सर्दी, जुकाम, खांसी और नाक में पानी आने का इलाज किया जा सकता है। सबसे पहले जानें कि ठंड का मौसम है, शीतलहर जारी है, कड़ाके की ठंड पड़ रही है और इसमें लोगों को अक्सर सर्दी, जुकाम, खांसी और नाक से पानी की शिकायत रहती है। तो आइए जानें किस तरह हम इन लोगों का इलाज करते हैं। सबसे पहले, अगर आपके हाथ और पैरों में ठंड लग रही है तो सबसे पहले नीले रंग का स्केच पेन लीजिए और स्केच पेन की सहायता से हाथों के बीचों बीच, यहाँ पर पाम साइड में बीचों बीच यहाँ पर एक सर्कल लगा लीजिए। दोनों हाथों में ऐसा कर सकते हैं, दोनों हाथों में ऐसा कर सकते हैं। और पैरों में भी जो तलवे में है, तलवे के बीचों बीच गोल सर्कल इसी तरह ब्लू कलर का लगा लीजिए। उससे आपको हाथों और पैरों में लगने वाली अधिक ठंडी या सर्दी से राहत मिलेगी। नंबर 1। नंबर 2, अगर आपको सर्दी और खांसी भी हो रही है तो उस स्थिति में आपको ये जो नेक का करस्पॉन्डेंस है, यहाँ पर अंगूठे में, हाथ के अंगूठे में जो नेक का करस्पॉन्डेंस है, यहाँ पर हमें 2 ऑरेंज रंग के गोले लगाने हैं। और इसके बाद नाक के करस्पॉन्डेंस में जो ऊपर वाला थंब का पोर्शन है पाम में, यहाँ पर हमें ब्लैक कलर का ये गोला लगाना है। इससे आप पाएंगे, इससे और हमें ये करना है, हमें लेफ्ट साइड में यानी लेफ्ट हाथ में करना है। राइट हाथ में हम करेंगे तो राइट हाथ में हमें छोटी उंगली और जो ये उंगली है रिंग फिंगर, इन दोनों में नीचे वाली जगह में यानी नीचे की जगह में यहाँ पर ब्लैक कलर लगाना होगा। काला कलर लगाएंगे तो हम देखेंगे हमें सर्दी में और खांसी में काफी आराम मिल रहा है। अगर आपको नाक से पानी बह रहा है, सर्दी की वजह से कई बार नाक से पानी बहने लगता है, तो नाक से अगर पानी बह रहा है तो जो अंगूठों में, हाथ के अंगूठों में जो नाक का करस्पॉन्डेंस है, यहां पर अंगूठे में और इसमें इंडेक्स फिंगर में जो नाक का करस्पॉन्डेंस यानी उभरा हुआ पोर्शन जो है, यानी अंगूठे में जो उभरा हुआ, सबसे ज्यादा उभरा हुआ पोर्शन होता है, वो हमारी नाक होती है। तो नाक के करस्पॉन्डेंस में हम लाल रंग लगाएंगे और इंडेक्स फिंगर यहां भी लाल रंग लगाएंगे। तो हमें नाक, क्योंकि लाल रंग अग्नि का परिचायक है, तो इसीलिए हम देखेंगे कि नाक का पानी आना एकदम सूख जाएगा और नाक ठीक हो जाएगी। अगर हमें कॉमन कोल्ड लग रहा है, यानी हमें सर्दी लग रही है, आम सामान्य सर्दी है, तो हमें उस स्थिति में हमें मिडिल फिंगर और इंडेक्स फिंगर में, हमें देखिए इंडेक्स फिंगर में यहां पर हमको ब्राउन कलर लगाना होगा और मिडिल फिंगर में यहां पर हमें ब्लैक कलर लगाना होगा, यानी ब्राउन यहां पर बीच वाले फ्रिंज में और यहां टॉप फ्रिंज में जो मिडिल फिंगर के हमें ब्लैक कलर लगाना होगा। इससे हमको काफी आराम मिलेगा। अगर हमें कुत्ता खांसी हो रही है, यानी एक बार खांसी शुरू होती है तो काफी देर तक चलती है, ऐसे स्थिति में हमें यहां पर LU1 यहां इस जगह पे लाल कलर लगाएंगे तो हमें कुत्ते खांसी में काफी फायदा मिलेगा और ये काफी हद तक रुक जाएगी। इसके अलावा अगर किसी कोल्ड और कफ और भी हो रहा है, किसी को हो रहा है, तो हमको दोनों स्थान पर ये जो LU9 है, यहाँ पर इस जगह में हमें ग्रीन कलर लगाना होगा। ये हमें, अगर हम दोनों हाथों में करेंगे, ये सारे पॉइंट अगर हम दोनों हाथों में करेंगे तो हम ये पाएंगे कि हमको इस कड़ाके की सर्दी में भी काफी रिलीफ मिलेगा, काफी आराम मिलेगा और काफी रोगों से, जो मौसमी रोग है, इनसे छुटकारा मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही। अगले एपिसोड में एक नया टॉपिक लेकर आपके लिए हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।